नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का फास्ट स्टडी प्लानर यूट्यूब चैनल पर। साथियों, यूपी ट्रिपल एससी ने मंडी परिषद से रिलेटेड एक नोटिस जारी किया है। देखिए, मंडी परिषद में जो जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी थी उसकी टाइपिंग से रिलेटेड ये नोटिस है। आज ये अभी जारी किया है 6 जनवरी 2021 को। इसमें देखिए, राज्य कृषि उत्पादन मंडी परिषद एवं समितियाँ उत्तर प्रदेश के नियंत्रणाधीन आशुलिपिक कनिष्ठ सहायक सामान्य चयन एवं कनिष्ठ सहायक विशेष चयन की संपन्न लिखित परीक्षा के आधार पर अगले चरण की जो टाइपिंग आपकी होनी है वो 12 जनवरी 2021 को राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान अलीगंज लखनऊ में आयोजित की जाएगी। 12 जनवरी को आपकी टाइपिंग होगी 10 बजे से 5 बजे तक। इसमें 264 बच्चे हैं ये जो टाइपिंग देंगे जूनियर असिस्टेंट की, जो मंडी परिषद में जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी थी उसके लिए। आपको सुबह परीक्षा केंद्र पर 8 बजे पहुंचना है। साथियों, देखिए, इसमें आप टाइपिंग के जो एडमिट कार्ड हैं वे यूपी ट्रिपल एससी की साइट पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें बहुत सी निर्देश दिए हुए हैं, आप उनको ध्यान से पढ़िए। देखिए, इसमें ये सभी निर्देश दिए हुए हैं, इन्हें आप ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिएगा। जैसे कि कोविड का निर्देश है, इसमें आपको मास्क लगाना है और सैनिटाइजर लेकर के जाना है, आईडी प्रूफ, ये आप सभी पढ़ सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों। यदि आपको वीडियो पसंद आए हो तो हमारे चैनल फास्ट स्टडी प्लानर को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।